ये दुनिया की एक सबसे बड़े लूसर की है दास्तान उसको था वर्दान फटी रहेगी रमेश रहेगा उपरेशान स्ट्रगलोर कंगाली में ही निकलेगा उसका सारा जीवान और कोई नियबद नसी भाई साब मैं ही उमहान हमेशा ही मत थी लाचार और होसले थे मेरे बिमार फेलियर के सागर में खाली बड़ा था उमीदों का बेचाया जार डर्ता था यार कहानी का साला निकले का भीया निकोई सार या मेरे सारे पेन और सैक्रिफाइसे हो जाएंगे यू बेकार कोई फंक्शन में जाता नहीं था क्योंकि ठंके कपड़े नहीं थे और जूट बोलता था दोस्तों से कि समझ काम में फसा हो ओना बै दे बाई डे अकेले काटने को दौरता था ये शेर वंबे और कितनी इस ओर से चीखू की आपको मेरी आवास तुनाई थे लल चाता था अपनी बेसिक जरूरतों की चीज़ों को देख देख चाय पे जी रहा था जो दोस खा रहे थे केक्स, स्टेक्स और प्रोटीन शेक्स जैसे तैसे फोन को चला रहा था लगा लगा के सैलो टेप्स चिलरों की आवास से हमेशा बस्ती रहती थी मेरी जीब सब देते प्रबचन क्योंकि उनकी लाइफ चल रही है टना टन लेकिन जब हालत हो जाए तंग सारे रास्ति हो जाए बन शकल का उड़ा हुआ हो रंग और उतास रहता हो मन तब जण समझ में आता है कोई भजन और मोटिवेशन फिर काहे का वे अभार और कौन साले या रिष्टेदार वो बात करते भी ये समल कर कहिए वापिस मांग ना ले उधार अब तो ठान लिया था कितना भी समय मुझे कर दे लाचार इस वार में तो एठलीस नहीं डालने वाला हूं में अपने हथियार धंदली थी राहे और रंजाना था सफर किसमत का क्यू बरसा मुझे बे ऐसा कहर बेजा थी जिन्दगी और खुदा था बेखबर सिन्दगी से आरा हूं मैं हूं ऐसा लूसर किसी की भी शकल पे नहीं लिखा रहता है उनका सच इसलिए आके मीच कर मत करना किसी को भी यूही चज हो सकता है इसलिए खो रहा है वो बार-बार अपना धीरज चुनकि शायद अनाज लेने की पैसे भी नहीं कर पा रहा है विचारा खर्च काम मिलने की चर्चा को अब एक हो गया था अरसा ये वो बादल थे जो गर्जा पर कभी नहीं था साला बरसा मां को एक छोटी सी खुशकपरी सुना ले सालो मैता तरसा फिर जूड बोल दिया करता था अब मरता क्या ना करता फिर अकेला हुआ तो पता लगा मेरा हिम्मत थी मेरा असली साथी है और इस लड़ाई को लड़ने के लिए मेरा खुद का साथी मेरे लिए काफी है एक अबास बोती दी खतम नहीं हुआ बे पिच्चर अभी बादी है हर कुत्ते का दिन आता है साले फिर तो तू एक छोटा हाती है तुदली थी राहे और रंजाना था सफर किस्मत का क्यू बरसा मुझ बे ऐसा कहर बेजा थी सिंदगी और खुदा था बेखबर सिंदगी से हारा हूँ मैं हूँ ऐसा लूजर चीखने को मन करता था कोई साला मेरी हालत भी तो देखो कुत्ते जैसे हालो तो मेरा हूँ नजाने कितने महीनों दं से खाया भी नहीं था कितने दिनों से मैंने यू नो लेकिन एक बार किसी की मुझ से यह नहीं निकला कि ते को कुछ चाये टीनो क्योंकि असलियत यह है कोई भी नहीं चाहता कि तुम्हारा भला हो जाये कहने को सब साहते पर अकेले लड़नी है मेरे भाय ते को लड़ाई पर देखना सब आ जाएंगे हिस्सा मांगने जब फसल की हो कि कटाई यह जरूरी नहीं किसी चुट गिराय बन जाया अब तेरी सच्चाय मैं जानता हूँ कैसे गुट-गुट के जेली है मैंने यह सजा पर दिल कहता था राजा बहुत जल्द आने वाला एक नमबर मजा सब दिख रहा हुआ था पर विश्वास्था में फेल नहीं हो सकता चुट की गर पे भूकी प्यासी धरने पे बैठी है मेरी मा खुद से जंग हार के जाएगा तू किधर तुझ को लाना पढ़ेगा लड़ने का जिगर होंगे सक सक में बस थोड़ा और कर सबर तुझे भी जीतना है सुन ले तू नूजर झाल